बाइक के सायरन पर गली बॉय का जबरदस्त डांस, वायरल हुआ वीडियो। घरों के बाहर कुछ लोग अपनी कार या बाइक को पार्क करते हैं तो उसमें सायरन भी लगवा देते हैं ताकि कोई उसे नुकसान पहुंचाए तो तुरंत सायरन बजने लगे। लेकिन सोशल मीडिया पर तेजी से एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें बाइक के सायरन पर ही गली का एक बच्चा जबरदस्त डांस कर रहा है। दरअसल इस वीडियो की शुरुआत तब होती जब बच्चा घर से कुछ सामान लेकर बाहर आता है तो सामने खड़ी एक बाइक देखकर वह रुक जाता है और उस पर एक पैर मारकर उसका सायरन बजा देता है। इसके बाद जो हुआ वो देखने लायक है। बाइक के सायरन पर बच्चे ने डांस करना शुरू कर दिया और उसकी आवाज के बीट पर अपने स्टेप्स दिखाए। बच्चे के डांस स्टेप्स देखने लायक हैं। इतना ही नहीं, वो डांस करते समय अपना मुंह भी उसी तरह बनाता है जैसे आवाज निकलती है। तभी डांस के दौरान ही किसी महिला की आवाज आती है और वह बच्चा जल्दी से डांस खत्म करके अपना सामान उठाता है और वहां से भाग जाता है। यह वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। करीब 35 सेकंड के इस वीडियो को लोग शेयर कर रहे हैं और मजे ले रहे हैं। इस वायरल वीडियो की लोकप्रियता का आलम यह है कि मशहूर बिजनेसमैन आनंद महिंद्रा ने भी इसे ट्विटर पर शेयर किया है।